नमस्कार दोस्तों, मैं वंदना परासर बहुत बहुत आभारी हूँ इस जन सरोकार मंच का कि उन्होंने मुझे अपनी कविताओं के साथ यहाँ आमंत्रित किए। मैं अपनी पहली कविता शुरू करने जा रही हूँ। शीर्षक है देहरी के उस पार। चाक चौबंद स्त्रियाँ लांग गई है देहरी। चाक चौबंद स्त्रियां लांग गई है देहरी, पसर गई है अमर बेल सी उन तमाम दिशाओं व तमाम भूभागों में जहां वर्जित है केवल स्त्रियों का जाना। चाक चौबंद स्त्रियां लांग गई है देहरी, पसर गई है अमर बेल सी उन तमाम दिशाओं वह भूभागों में जहाँ वर्जित है केवल स्त्रियों का जाना। कटकड़ेज स्त्रियाँ अब भयभीत नहीं होती है धर्म के ठेकेदारों से, उन शास्त्र निर्माताओं से जो धर्म की व्याख्या मनुष्य की जाति व लिंग देखकर करते हैं। सावधान प्रहरी, इसे मत रोको, इसे मत रोको, कर लेने दो प्रवेश उन तमाम दिशाओं व भूभागों में जहाँ वर्जित है स्त्रियों का जाना। इसे केवल मृगनयनी व कोमलांगी समझने की भूल मत करना। सिंहनी है ये बंजर धरती की कोख से जो उगा लेती है फूल, इसे मत रोको प्रहरी। मंदिर के द्वार से लौटाई गई वो तमाम स्त्रियाँ अट्टहास कर पूछती है, मंदिर के गर्भगृह में विराजित पाषाण होकर पूजित उस स्त्री से कि बतलाओ वह उपाय जो पत्थर में ढाल कर तुम्हें देवी बना दिया है। कब तोड़ोगी यह कारा और स्वतंत्र होकर प्रवेश करोगी उन तमाम दिशाओं व भूभागों में जहाँ वर्जित है केवल स्त्रियों का जाना। मैं अपनी काव्य श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए अपनी दूसरी रचना आपको सुना रही हूँ। कहो कैसे मैं गाऊं गीत, होठ पपराए गाल पिचके, धसी आंत है रह रह कर सूनी आँखों में उमग आते हैं दाने। कहो कैसे मैं गाऊंगी। दुख की बदली है गहरी छाई, दुख सिलते सुख की आस में, दुख सिलते सुख की आस में, दुख के रंग और गहरे हो गए। थकी पथराई हुई आंखें बाट जोहते सुख की, बीत गए पहर दोपहर, बुझ गई आंच चूल्हे में अब राख बचा है, बुझ गई आंच चूल्हे में अब राख बचा है, पतीले का जल भाप बनकर जा मिला बादल से। आँखों में बदली घिर आई है गहरी, कहो कैसे मैं गाऊं गीत, कहो कैसे मैं गाऊं गीत। अपनी कविता अंधी दौड़। यह भीड़ तंत्र है, भीड़ तंत्र है, हुजूम चली है चूहों की, अंधे लंगड़े गूंगे बहरे चल पड़े हैं सभी किसी एक स्वर के पीछे। अंधे लंगड़े गूंगे बहरे चल पड़े हैं सभी किसी एक स्वर के पीछे। आगे आगे बिल्ली ने थाम लिया है झंडा, बिल्ली की तो पौ बारह, बिल्ली ने हुंकार भरी है जीत हमारी निश्चित है, बिल्ली ने हुंकार भरी है जीत हमारी निश्चित है। चिल्लाओ सभी मेरे इस नारे को, कुत्ते की क्या है औकात, हम ही पड़ेंगे सब पर भारी जीवन के अंतिम सांसों तक,
लड़कर पूरी रोटी पाना है, यह हक है हमारा। चूहे की थी हालत पस्त, कुछ ऊँघते कुछ अनमने से, कुछ ऊँघते कुछ सोते कुछ अनमने से, केवल सबके पांव चल रहे थे और नींद में बड़बड़ा रहे थे सभी। बिल्ली के सिखाए हुए मंत्र देख रहे थे सभी सुखद स्वप्न, पूरी रोटी खाने की देख रहे थे सभी सुखद स्वप्न पूरी रोटी खाने की। तभी एक विस्फोट हुआ, झंडा छोड़कर भागी बिल्ली, चूहे सभी हुए वहीं ढेर। यह भीड़ तंत्र है हुजूम चली है चूहों की। मेरी अगली रचना है मजदूर। मजदूर हैं हम, मरने को मजबूर हैं हम। युग युग का इतिहास रहा है, कभी भूख तो कभी बीमारी से। युग युग का इतिहास रहा है, कभी भूख तो कभी बीमारी से, मरने को मजबूर हैं हम, मजदूर हैं हम, मजदूर हैं हम। जब कभी मैंने इतिहास से पूछा मेरे श्रम की कीमत क्या है, जब कभी मैंने इतिहास से पूछा मेरे श्रम की कीमत क्या है, उत्तर में केवल मौन मिला है, उत्तर में केवल मौन मिला है। कभी प्रकृति की बर्बरता, कभी मनुष्य की क्रूरता, झेलने को मजबूर हैं हम, मजदूर हैं हम, मजदूर हैं हम। अपने ही कंधे पर अपना शव, अपने ही कंधे पर अपना शव ढोने को मजबूर हैं हम, मजदूर हैं हम, मजदूर हैं हम, मरने को मजबूर हैं हम। धन्यवाद इरशाद जी कविता पसंद करने के लिए। तारे बुनती सपने बुनती लड़कियां, तारों की लड़ियों से सुंदर सुंदर रंग बिरंगे सपने बुनती ये लड़कियां, इस अंतरिक्ष की सैर करती, आकाश को चूमती, हवा से बातें करती, सपने बुनती ये लड़कियां, इस माटी की नई फसल है। तारों की लड़ियों से सुंदर सुंदर रंग बिरंगे सपने बुनती ये लड़कियां, अंतरिक्ष की सैर करती, आकाश को चूमती, हवा से बातें करती, सपने बुनती ये लड़कियां, इस माटी की नई फसल है। अदम्य साहस है, दृढ़ निश्चय, मंजिल को पाने को कृत संकल्प, जो कभी रुकती नहीं कभी थकती नहीं, जो कभी रुकती नहीं कभी थकती नहीं, रचती है जीवन की नित नई परिभाषा, सपने बुनती ये लड़कियां। अदम्य साहस की ये हैं मूर्तियां, किसी मूर्तिकार के हाथ की नहीं है ये कठपुतलियां, किसी ईश्वर ने नहीं, स्वयं रचती है अपना भाग्य, सुंदर सुंदर सपने बुनती ये लड़कियां, इस माटी की नई फसल है। नेह, ये एक छोटी सी कविता है। आओ मिलकर साथ बिता ले नदी के उस पार, तुम और मैं नदी के इस पार। आओ मिलकर साथ बिता ले नदी के उस पार, तुम और मैं नदी के इस पार। समय की धाराओं में हम यूं ही चलते रहे किनारे किनारे, समय की धाराओं में हम यूं ही चलते रहे किनारे किनारे। जरूरत तुम्हें भी थी और मुझे भी, जरूरत तुम्हें भी थी और मुझे भी, पुकारा तो तुमने भी होगा।
पुकारा तो तुमने भी होगा कभी नदी की तेज धाराओं में, कभी नदी की तेज लहरों में तो कभी तेज हवा के झोंकों में, गूंज बनकर वह अनसुनी सी रह गई। सोचा तो कई बार कि हम ले आए कहीं से पतवार, या बना ले नदी के ऊपर एक पुल। खैर, अब जाने दो बीती बातों को, जीवन के इस अंतिम पड़ाव में, अब जाने दो बीती बातों को, जीवन के इस अंतिम पड़ाव में आओ मिलकर साथ बिता ले, आओ मिलकर साथ साथ हम नदी को अपने में समा ले, आओ मिलकर साथ साथ हम नदी को अपने में समा ले। कविता की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए मैं अपनी अगली रचना पढ़ने जा रही हूँ। शीर्षक है संताप। व्यथा के भार से धसी आंखें, व्यथा के भार से धसी आंखें, आज अपनी ही देह की आंच पर पका ली अपनी देह। व्यथा के भार से धसी आंखें, आज अपनी ही देह की आंच पर पका ली अपनी देह। मौसमी फल की तरह भी सुख कहाँ नसीब था उसे, मौसमी फल की तरह भी सुख कहाँ नसीब था उसे, सुख की राह ताकते एक लंबा सफर तय कर लिया उम्र ने। मौसमी फल की तरह भी सुख कहाँ नसीब था उसे, सुख की राह ताकते एक लंबा सफर तय कर लिया उम्र ने। आशा की लौ जलाए जलती रही, जीती रही उम्र भर, आशा की लौ जलाए जीती रही, जलती रही उम्र भर, बांटती रही अपने हिस्से का सुख। और आज टूट गया वो सब्र का बांध, और आज टूट गया वो सब्र का बांध, बुझ गई लौ आशा की। असहनी थी पीड़ा, असहनी थी पीड़ा, कातर नजरों से वह घूर रही थी उसे, जिसे बांटती चली आई थी अपने हिस्से का सुख। उपेक्षित हृदय हाहाकार कर उठा, धधक उठी ज्वाला हृदय की, थका हुआ शरीर, थका हुआ मन, थका हुआ शरीर, थका हुआ मन, आज अपने ही देह की आंच पर पका ली अपनी देह। अगली कविता है पीठ से चिपकी हुई आंखें। चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, देखता हूँ मुड़कर पीछे, देखता हूँ मुड़कर पीछे, कई आंखें एक साथ ही चिपक गई है मेरी पीठ से। चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, देखता हूँ मुड़कर पीछे, कई आंखें एक साथ ही चिपक गई है मेरी पीठ से। मैं नहीं देख पा रहा हूँ उन आंखों को, मैं नहीं देख पा रहा हूँ उन आंखों को, केवल महसूस करता हूँ, केवल महसूस करता हूँ उसकी खामोशी को, उसकी खुशी को, उसकी नमी को, जो छलक कर गीली कर जाती है मेरी पीठ, जो छलक कर गीली कर जाती है मेरी पीठ,
स्नेह रूपी भार की तरह, स्नेह रूपी भार की तरह आंखें टिकी रहती है हरदम ही मेरी पीठ से। जब भी मैं घर से बाहर निकलता हूँ, मेरी पीठ से चिपक जाती है कई आंखें। अगली रचना है, छोटी सी है ये, अपना घर। स्त्री, स्त्री भटकती है जन्म से मृत्यु तक। स्त्री भटकती है जन्म से मृत्यु तक खोजती हुई एक घर। पिता से भाई, पति से पुत्र तक ढूंढती हुई अपना घर। स्त्री भटकती है जन्म से मृत्यु तक खोजती हुई एक घर। पिता से भाई, पति से पुत्र तक ढूंढती हुई अपना घर। अगली रचना है, नींद गहरी है। नींद बचपन की गरीबी की गहरी होती है। नींद बचपन की गरीबी की गहरी होती है। दबे पांव कभी जाकर देखो, दबे पांव कभी जाकर देखो, सोए हुए बच्चों की बाहों में झूलते हुए खिलौने। नींद बचपन की गरीबी की गहरी होती है। दबे पांव कभी जाकर देखो, सोए हुए बच्चों की बाहों में झूलते हुए खिलौने। मजदूर के मटमैले जेब में खनकते हुए कुछ सिक्के, उसके दिन भर के श्रम की कीमत। करवटे बदलने पर जो खनक उठती है जोर से, करवटे बदलने पर जो खनक उठती है जोर से, मच्छरों के झुंड भी भला कहाँ खलल डाल पाती इनकी गहरी नींद में। जाते जाते छोड़ जाते हैं अपने आने की निशानियाँ। नींद गहरी है बचपन की गरीबी की। अगली कविता है, लौट आओ पुनः। मैं जानता हूँ कि तुम अब नहीं हो, कहीं नहीं हो, फिर क्यों ऐसा लगता है कि तुम हो, यहीं कहीं मेरे बहुत करीब हो, मेरे साथ हो। मैं जानता हूँ कि तुम अब नहीं हो, कहीं नहीं हो, फिर क्यों ऐसा लगता है कि तुम हो, यहीं कहीं मेरे बहुत करीब, मेरे साथ हो। पहले मैं चिढ़ जाता था तुम्हारी छोटी छोटी बातों पर। पहले मैं चिढ़ जाता था तुम्हारी छोटी छोटी बातों पर। पसीने से भींगे हुए मेरे माथे को छूकर अक्सर ही तुम प्यार से कहते थे। पसीने से भींगे हुए मेरे माथे को छूकर अक्सर ही तुम प्यार से कहती थी, थक गए हो, थोड़ा कुछ खा लो, अब आराम कर लो। झिड़क देता था तुझे मैं इन बातों को फिजूल की बातें कहकर। तुम ढूंढ लेती थी छोटी छोटी बातों में भी खुशियाँ। तुम ढूंढ लेती थी छोटी छोटी बातों में भी खुशियाँ, और मैं बड़ी खुशी को पाने की चाह में हमेशा ही किनारे खड़ा रहा। आज तुम नहीं हो, आज तुम नहीं हो, कहीं नहीं हो, फिर क्यों ऐसा लगता है कि तुम हो, यहीं कहीं मेरे बहुत करीब, मेरे साथ हो। मेरी यादों में, मेरी नींद में तुम हो। जिन बातों पर मैं झिड़क देता था तुम्हें, आज उन्हीं शब्दों को सुनने के लिए मेरे कान तरस रहे हैं।
फिक्र थी मेरी, तुझे फिक्र थी मेरी, यह अब जानता हूँ। नहीं किया कभी तुम्हारी कद्र, नहीं किया कभी तुम्हारी कद्र, तुम्हारा कद मुझसे भी बड़ा था, यह अब मानता हूँ। संभव हो गर तो लौट आओ पुनः। लावारिस, यहाँ हो रहा है हिसाब सवों का, यहाँ हो रहा है हिसाब सवों का, कौन कितने कैसे कहाँ से, किसका वजन कितना, यहाँ सबका हिसाब हो रहा है। कुछ सव खास है जिन्हें फूलों से सजाकर लाया जा रहा है शवदागृह के द्वार तक, कुछ सब खास है जिन्हें फूलों से सजाकर लाया जा रहा है शवदागृह के द्वार तक। बाहर शवों की एक लंबी कतार जिसका वजन प्रायः कम है, बाहर शवों की एक लंबी कतार जिसका वजन प्रायः कम है, जिसे चार कंधे की भी जरूरत नहीं, शवदागृह के द्वार तक घसीटते हुए लाए जा रहे हैं। नहीं कांपता वह हाथ भी जो घसीट रहा है शवों को, नहीं कांपता वह हाथ भी जो घसीट रहा है शवों को, उन हाथों को भी हकीकत मालूम है कि यह सब भी फालतू है, कि यह सब भी फालतू है उसके जीवन की तरह ही। जिंदा था तो पागल, मौत के बाद लावारिस, आंखें नहीं टपकती एक भी, आंखें नहीं टपकती एक भी इनकी मौत पर। रेगिस्तान बन चुका हृदय जो पसीजती नहीं, केवल हिलती डुलती है, रेगिस्तान बन चुका हृदय जो पसीजती नहीं, केवल हिलती डुलती है कुछ खास इशारों पर। हृदय विहीन ये लोग सबों का हिसाब करते हैं, उसका नाम गोत्र मूल देखकर। अगली कविता का शीर्षक है शोक की नदी। एक दो नहीं अनगिनत लाशें, एक दो नहीं अनगिनत लाशें, लाशों के ढेर पर बैठा वह अबोध शिशु, जिसके क्रंदन से दहल उठी है दिशाएं, चित्कार उठा है सारा आकाश, हवाएं थम सी गई हैं। मौत के तांडव से अनजान शिशु, मौत के तांडव से अनजान शिशु पुकारता है बार बार माँ को, पिता को। माँ जिसकी छाती की गर्मी पाकर उसे आती है एक अच्छी नींद, माँ जिसकी छाती की गर्मी पाकर उसे आती है एक अच्छी नींद, क्षुधा भी शांत हो जाती जिसके आंचल तले, क्षुधा भी शांत हो जाती जिसके आंचल तले। पिता जिसके कंधे पर चढ़कर पल भर में वह हो जाता था बड़ा, उचक उचक कर देखता था रंगीन दुनिया की अनोखी तस्वीर को, जिसकी खुशियों का खजाना हमेशा ही पिता के मटमैले जेब में समाई रहती। तुम मेरी माँ, तुम मेरे पिता कहाँ हो। धीरे धीरे शांत हो जाता है उसका करुण स्वर भी, एक अथाह पीड़ा में डूबकर, एक अथाह पीड़ा में डूबकर वह सो जाता है शोक की नदी में। दब जाती है सिसकियाँ, दब जाती है सिसकियाँ उसकी यहीं कहीं लाशों के ढेर में। अगली रचना पढ़ने जा रही हूँ, शक्ति रूपेण। चुप रहने को मेरी मजबूरी ना समझो, चुप रहने को मेरी मजबूरी ना समझो,
जबान हमें भी आती है। चुप रहने को मेरी मजबूरी ना समझो, जबान हमें भी आती है। नहीं जानती मैं इतिहास, नहीं जानती भूगोल को, नहीं जानती मैं इतिहास, नहीं जानती भूगोल को, पर जीवन का गणित ठीक ठीक आंक लेती हूँ। हाँ, हूँ मैं अनपढ़, पर मन को पढ़ना हमें खूब आता है। सीखी है भाषा हमने आँखों की, जिसमें गहरी पैठ लगाती हूँ। अबला नहीं मैं नारी हूँ, शक्ति रूपा। अगली कविता का शीर्षक है अंधेरे का संगीत। अंधेरे में खामोशी से सुनता हूँ अंधेरे का संगीत को। अंधेरे में खामोशी से सुनता हूँ अंधेरे का संगीत को, जो धीरे धीरे उतर रही है मुझ में गहराई से, और मैं धीरे धीरे डूब जाता हूँ संगीत की गहराई में। निःशब्द रात की मौन को चीरती हुई हवा की सरसराहट कानों को छू जाती है होले से। पेड़ पर घोंसले में बैठी हुई चिड़ियों का प्रेमालाप के स्वर हृदय में स्नेह को और प्रगाढ़ कर जाता। बादलों का चांद के साथ लुका छिपी का खेल कौतुक भर जाता हृदय में। श्रम से थक कर पसीने से नहाए हुए निढाल पड़े शरीर के सांसों की गति प्रेरित कर जाता कर्म पथ पर सदा ही अग्रसर रहने को। अंधेरे में खामोशी से सुनता हूँ मैं अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को, जो साक्षात्कार कराती है मेरा मुझसे। आह, कितना सुखद, कितना सुंदर है अंधेरे का संगीत। मैं नहीं लौटना चाहता इस संगीत की दुनिया से बाहर, क्योंकि उजाले की संगीत में घोर कोलाहल है। क्योंकि उजाले की संगीत में घोर कोलाहल है। कविता की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए मैं अपनी अगली रचना आप लोगों को सुना रही हूँ। पुण्य तिथि आज किसकी होगी, किसकी होगी? पुण्य तिथि आज किसकी होगी, किसकी होगी? कहीं गरीब माँ के लाल के तो नहीं, जिसके खुरदुरे पाँव से रिश्ते खून ने राह को धोए हैं। जिसके खुरदुरे पाँव से रिश्ते खून ने राह को धोए हैं। जिसकी सांसें अटक गई नींद में ही पटरियों पर। पुण्यतिथि आज किसकी होगी, किसकी होगी? देखना कहीं वीर सपूतों का तो नहीं, जिसे नहीं रहता ध्यान कभी दिशा व समय का। देखते हैं जो एकटक दुश्मनों की छाती देखते हैं जो एकटक दुश्मनों की छाती दुश्मनों का लहू पीकर जो गिरते हैं रणभूमि में। दुश्मनों का लहू पीकर जो गिरते हैं रणभूमि में। पुण्यतिथि आज किसकी होगी, किसकी होगी? लाल गए गुदरी के लाल गए, माँ के आँखों का तारन हार गए। अब किसकी होगी पुण्यतिथि, अब किसकी होगी? उपजाते अन्न करते मालामाल अमीरों को, उपजाते अन्न करते मालामाल गरीबों अमीरों को। सुना है वह मरा है अन्न के बिना ही, सुना है वह मरा है अन्न के बिना ही। पुण्यतिथि आज किसकी होगी, किसकी होगी? धन्यवाद। मोम की गुड़िया।
कई बार छली गई तू कई हाथों से, कई बार छली गई तू कई हाथों से, कांच की तरह टूट कर बिखर गए वे रिश्ते, कांच की तरह टूट कर बिखर गए वे रिश्ते जिसे तुम जोड़ती थी बहुत ही प्यार से। तुम्हें रौंदते हुए कई पांव गुजरे तुमसे होकर, तुम्हें रौंदते हुए कई पांव गुजरे तुमसे होकर, फिर भी पंखुड़ियों की तरह तुम बिखरी नहीं, फिर भी पंखुड़ियों की तरह तुम बिखरी नहीं, बैठी रही फूल बनकर बांटती रही सब में अपनी सुगंध, कांटों से घिरी हुई तुम हंसती थी गाती थी और नाचती थी जाम का प्याला लेकर। जाम के उस प्याले को कई बार नमकीन बनाया, जाम के उस प्याले को कई बार नमकीन बनाया तुम्हारे आंसुओं ने, जाम के उस प्याले को कई बार नमकीन बनाया तुम्हारे आंसुओं ने। तुम तो खुशियाँ बांटती थी सब में, फिर क्यों सहेजती हो दुख? आँखों में घिर आई बदली को लेकर अक्सर ही तुम बैठ जाती हो सुनहले यादों के झरोखे में। धन्यवाद। वो तुम्हारी मासूम सी हंसी, वो तुम्हारी मासूम सी हंसी जिसे सुन मन की सारी गांठें खुल जाती पल भर में। वो तुम्हारी मासूम सी हंसी जिसे सुन मन की सारी गांठें खुल जाती पल भर में। कर लेती गलबहियाँ किसी अजनबी से भी, भुला देती पिछली सारी करवाहटें, भुला देती पिछली सारी करवाहटें, जीने की चाह जाग उठती फिर से। अनार के दानों से पंक्तिबद्ध, अनार के दानों से पंक्तिबद्ध, दूध से धुले हुए दांतों का जादू खुल जा सिम सिम की ध्वनियों से, ले आती सबके होठों पर खोई हुई पिछली हंसी को जो दब सी गई थी कहीं। वो तुम्हारी मासूम सी हंसी। एक छोटी सी कविता है, इसके साथ मैं अपने काव्य पाठ समाप्त करना चाहूँगी। थपकियाँ, है सरगम का नहीं ज्ञान, राग रागनियों से अनजान, है सरगम का नहीं ज्ञान, राग रागनियों से अनजान, क्या दीपक क्या मल्हार, क्या भैरवी क्या मालकोस, राग गाती है ये ममता का निजता का। है सरगम का नहीं ज्ञान, राग रागनियों से अनजान, क्या दीपक क्या मल्हार, क्या भैरवी क्या मालकोस, राग गाती है ये ममता का निजता का। संगीत से अनजान मधुर संगीत है थपकियाँ, संगीत से अनजान मधुर संगीत है थपकियाँ, गोल गोल लोई को आकार देती थपकियाँ, गोल गोल लोई को आकार देती थपकियाँ, थपकियाँ रोटियों पर थपकियाँ गालों पर, थपकियाँ रोटियों पर थपकियाँ गालों पर अच्छी लगती है, हो जितनी ही गहरी मिठास घोलती है, टूटे हुए रिश्तों को जोड़ती, टूटे हुए रिश्तों को जोड़ती ये थपकियाँ सुर में लगती है। धन्यवाद आप सभी का। आप लोग अपना कीमती समय निकालकर मेरे काव्य पाठ
को इतनी देर से सुने, इसके लिए बहुत बहुत आभारी हूँ आप लोगों का। नमस्कार।